दुनिया के 3 ऐसे जानवर जो अपने ही मौत का कारण बन जाते हैं और लास्ट वाला देखकर तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। पहले नंबर पर है टार्सियर, जो डिप्रेशन में जाने के बाद अपने सिर को पेड़ों पर मारते रहता है और तब तक मारते रहता है जब तक उसकी जान न चले जाए। दूसरे नंबर पर है कछुआ, जो कि इसके ऊपर की परत जानवरों से रक्षा करने के लिए बने होते हैं, लेकिन यही इसकी मौत का कारण बन जाते हैं। कभी कभी कछुआ उल्टा हो जाता है और भूख प्यास के कारण अपना जान गंवा देता है। तीसरे नंबर पर है डीर हिरन, जो कि अपने खतरनाक सींगों के लिए प्रसिद्ध है। लेकिन क्या आपको पता है कि यही सींग इसकी मौत का कारण बन जाता है? दरअसल 2 हिरन आपस में लड़ते हुए दोनों का सींग आपस में फंस जाता है और इसे भोजन पानी न मिलने के कारण इसकी मौत हो जाता है।